हेलो फ्रेंड्स, नेशनल पीसी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रसन्नजीत और आज जिस चीज़ का हम लोग बात करेंगे वो है आसूस का एक मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड ROG स्ट्रिक्स स्कोप। ये बहुत खूबसूरत कीबोर्ड है। चलिए इस कीबोर्ड का भी रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग करते हैं। आसूस ROG स्ट्रिक्स स्कोप एक मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है। चलिए इस बॉक्स को बाहर से एक बार चेक करते हैं इसका क्या क्या स्पेसिफिकेशन मेंशन है। फ्रंट में देखिए एक बहुत खूबसूरत से कीबोर्ड आपका है यहाँ पे। लेफ्ट साइड में देखिए और यहाँ पे देखिए आसूस ओरा सिंक का एक लोगो है। इसका मतलब ये जो कीबोर्ड है, ये जो इसका जो RGB लाइटिंग है, ये आपका 100% कंफर्टेबल है आसूस ओरा सिंक के साथ। इसके नीचे देखिए चेरी MX RGB की है। अभी जो मैकेनिकल कीबोर्ड मार्केट में मिल रहा है सबसे अच्छा की है आपका चेरी MX का। तो इसमें आपका चेरी MX RGB का की मिल रहा है इसके साथ। इसका जो वेरिएंट आता है चेरी MX की का, इसमें आपको रेड आता, ब्लू, ब्लैक और ब्राउन। इसका बैक साइड में अभी हम लोग चेक करते हैं। बैक साइड में देखिए बहुत सारे फीचर्स यहाँ पे मेंशन है। जो मेन फीचर्स है ऑन द फ्लाई मैक्रो रिकॉर्डिंग। तो आप गेमिंग के टाइम में आप इससे आसानी से यूज़ कर सकते हैं। आपका जो भी मैक्रो सेटिंग्स है अब ऑन द फ्लाई इसको रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, इसको चेंज भी कर सकते हैं। इसका और एक जो की है बहुत अच्छा की दिया है जो नॉर्मली कीबोर्ड में नहीं मिलता है, वो आपका एक स्टेल्थ की। तो स्टेल्थ की से क्या होगा, आपका जो भी नॉर्मल एप्लीकेशन गेम छोड़ के तो सारे जो एप्लीकेशन को आप स्टॉप कर सकते हैं। तो आपका कोई की प्रेस हो गया, आपका कुछ नॉर्मल कुछ बटन प्रेस होगा तो वो आपका हैम्पर नहीं होगा गेमिंग के टाइम में। बाकी इसका देखिए इसका जो मीडिया की है, मीडिया की सारे आपका जो फंक्शन बटन है, फंक्शन बटन में दिया गया है। जो नॉर्मली मीडिया की होता है आपका प्ले, पॉज, नेक्स्ट सारे बटन इसमें हैं। बाकी इसमें कुछ एडिशनल की फीचर्स है जो आप इसमें चेंज कर सकते हैं। वो है जो आपका FPS सेटिंग्स होता है। जो नॉर्मल FPS गेमिंग के लिए क्या होता है, आपको FPS को आप सेट कर सकते हैं। तो FPS सेट करने के लिए आपके यहाँ पे 3 से 4 की ऑलरेडी एक्स्ट्रा दिया गया है। और इसका जो कंट्रोल की है, जो आपका लेफ्ट कंट्रोल की होता है, तो कंट्रोल की भी थोड़ा बड़ा है नॉर्मल कीबोर्ड से। तो आपको कंट्रोल की से जब आप कंट्रोल की दबा के जब दूसरा सेटिंग्स चेंज करेंगे तो वो भी आपको आसानी से होगा। तो चलिए इस कीबोर्ड का भी हम लोग ओपन करते हैं और इसका जो लाइटनिंग सेटिंग्स है, इसका जो मैक्रो सेटिंग्स है, ये ARMORY2 सॉफ्टवेयर से कैसे हैंडल होगा, कैसे इसको आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, सारे हम लोग एक बार चेक करेंगे। आसूस ROG स्ट्रिक्स स्कोप मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। चलिए इसका भी सील ओपन करते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा पैकेजिंग है। बहुत ही अच्छी तरह से इसको पैक करके आसूस ने भेजा है। इसके साथ एक मैनुअल है। दो ROG का लोगो है, एक आपका ब्लैक कलर का, एक सिल्वर कलर का। ये आपका सेल्फ एडिसिव है। इसको आप किसी भी सरफेस में या कैबिनेट पे अटैच कर सकते हैं। ये आपका मल्टी लैंग्वेज मैनुअल है। इसमें आपका जो लाइटनिंग का सेटिंग्स है, अगर आपका ओरा सिंक सॉफ्टवेयर नहीं है, फिर ARMORY2 सॉफ्टवेयर नहीं है, आप कोई दूसरा मदरबोर्ड के साथ यूज़ कर रहे हैं, तो आपको ये सेटिंग से आप लाइटनिंग को चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको मैक्रो का जो सेटिंग्स है, ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट मैक्रो का सेटिंग्स, आप ये की फंक्शन से आप मैक्रो सेटिंग यूज़ कर सकते हैं। या फिर जो प्रोफाइल का स्विच करना है तो फंक्शन प्रेस करके ये भी आप सेट कर सकते हैं। तो ये जो कम्बिनेशन है आप इसको एक बार गो थ्रू कर सकते हैं। इसके साथ देखिए एक बहुत ही खूबसूरत सा चीज़ आया है। ये की सेट है आसूस की तरफ से, एक कीबोर्ड में आ रहा है। आपका और कोई कीबोर्ड में ऐसा नहीं आ रहा है। ये आपका डेडिकेटेडली WASD इस की के लिए ये है। और ये आपका की ओपनर है। थोड़ा हैवी वेट है। इसका जो फील्ड से देखिए ये हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ है। यहाँ पे आपका एक ROG का लोगो है। आपका 2 हार्ड क्वालिटी का हिंज है। और ये जो आपका टॉप में जो प्लेट है, ये जो आपका देखिए आपका मेटल फिनिश में आ रहा है। तो इसका जो आपका ड्यूरेबिलिटी है बहुत हाई ड्यूरेबिलिटी होगा। आपका यहाँ पे भी एक ROG का लोगो आ रहा है।
और इसका जो केबल है आपका USB, ये आपका ब्राइडेड केबल है, नॉर्मल रबर केबलिंग नहीं है। तो इसका भी लॉन्जिविलिटी बहुत ज़्यादा होगा, तो इसका आसानी से आप देख सकते हैं, बहुत हाई क्वालिटी है केबल। और इसका जो USB है ये भी देखिए आपका गोल्ड प्लेटेड है, तो ये भी आपको बहुत दिन तक चल जाएगा। बाकी इस कीबोर्ड में आप देखिए, जैसे मैं बता रहा था आपको, यहाँ पे एक स्टेल्थ की है, आप देखिए एक स्टेल्थ का लोगो है, तो इसके जरिए आप किसी भी एप्लीकेशन को आप इसमें हाइड मोड कर सकते हैं गेम खेलने के टाइम में। बाकी आपका यहाँ पे जो मीडिया की है, सारे आपका F5 से शुरू है कि F8 तक आपका मीडिया की है। यहाँ पे आपका वॉल्यूम अप डाउन भी है, म्यूट बटन भी है। बाकी जो आपका की का जो फंक्शन है वो हम आपको आरमारी 2 सॉफ्टवेयर में दिखाएंगे। ये देखिए आपका की ओपन के लिए एक दिया है, तो आप इसको आसानी से किसी भी की को आप इसमें ओपन कर सकते हैं। अब देखिए ये आपका चेरी MX 8GB का की है, और ये जो कीबोर्ड है ये आपका चेरी MX 8GB रेड है। तो रेड का क्या फैसिलिटी है, रेड आपका साइलेंट होगा। नॉर्मली जो ब्लू की आता है तो ब्लू की में आपका टैक्टिकल आपको फील आता है, टैक्टिकल साउंड आता है, लेकिन रेड में आपका ऐसा टैक्टिकल कुछ नहीं है, आपका बहुत ही साइलेंट है। तो ये जिसको साइलेंट की पसंद है, नॉर्मली जिसमें साउंड पसंद नहीं है, तो ये आसानी से रेड की को यूज़ कर सकते हैं। बाकी ये सारे आपका जो क्लीनिंग के लिए आप देख सकते हैं, आप किसी भी की को खोल सकते हैं तो आप इसको आसानी से क्लीन कर सकते हैं। चलिए इस कीबोर्ड का भी हम लोग ऑन करते हैं, और इसका जो लैंडिंग फीचर्स है और इसका जो आरमारी 2 सॉफ्टवेयर से आप इस की को कैसे कस्टमाइज कर सकते हैं, और इसको ऑन द फ्लाई जो मैक्रो सेटिंग्स है उसको भी कैसे सेट कर सकते हैं, सारे हम लोग आपको ऑन स्क्रीन दिखाएंगे। आसूस ROG स्टिक्स स्कोप ये मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड आपका ओरा सिंक कंपेटेबल है। इस कीबोर्ड के साथ हम लोग ओरा सिंक कंपेटेबल एक माउस, ग्लैडियस 2 कोर माउस, एक मदरबोर्ड टॉप X470 प्लस गेमिंग, एक रैम G-Skill Titan Jet 8GB, ये सारे आपका ओरा सिंक कंपेटेबल है। आप देख सकते हैं एक साथ लाइट भी आपका चेंज हो रहा है। बाकी इस कीबोर्ड का जो और भी लाइटनिंग सेटिंग्स है और इसका की का जो फंक्शन जो सेटिंग्स है, ये सारे आपको चेंज करने के लिए 2 सॉफ्टवेयर चाहिए। एक आपका सॉफ्टवेयर है आसूस ओरा सिंक, और दूसरा आपका सॉफ्टवेयर है ROG आरमारी। ओरा सिंक सॉफ्टवेयर से आप क्या कर सकते हैं, ओरा सिंक सॉफ्टवेयर आप ओनली लाइटनिंग से चेंज कर सकते हैं। आप देखिए अभी ओरा सिंक सॉफ्टवेयर पे आपका चारों डिवाइस दिख रहा है, मदरबोर्ड, कीबोर्ड, माउस और रैम। ये सारे देखिए अभी रेड मार्क होकर बैठा है, क्योंकि आप ये 2 जो सॉफ्टवेयर है आपका आरमारी 2 और ओरा सिंक, दोनों किसी एक सॉफ्टवेयर में आप एक साथ यूज़ कर सकते हैं। अभी आरमारी 2 में आपका ग्लैडियस 2 माउस और जो कोर आपका जो माउस है और जो कीबोर्ड है स्कोप, ये दोनों अभी आरमारी 2 सॉफ्टवेयर के साथ कनेक्ट है, इसलिए आपका ओरा सिंक में रेड होकर बैठा है। तो आपको अगर किसी भी एक सॉफ्टवेयर में आपको इसे यूज़ करना है, अब यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं किसी भी, जैसे रैम को आपने ओरा सिंक के साथ कंफर्टेबल कर दिया, आपका कीबोर्ड है, कीबोर्ड को आपने ऑन कर दिया। तो चारों जो आपका अभी जो एक्सेसरीज है सभी ओरा सिंक के साथ कंफर्टेबल है। तो आप यहाँ से कोई भी कलर सेटिंग दे सकते हैं, तो अभी ओरा सिंक के साथ ही कंफर्टेबल होगा। अभी आप आरमारी 2 सॉफ्टवेयर अगर ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको एरर दिखेगा, ये इंश्योर ऑल ROG पेरिफेरल्स आर अनसिंक्रोनाइज्ड विद द ओरा सिंक सॉफ्टवेयर। तो अभी ये आरमारी 2 नहीं चलेगा, और आपका की का जो फंक्शनलिटी है वो भी आप यूज़ नहीं कर सकते। तो अभी आपको कीबोर्ड को यहाँ से सिंक्रोनाइजेशन हटाना पड़ेगा। ये हट गया। अभी आप आरमारी 2 सॉफ्टवेयर ओपन कीजिए। ये देखिए अभी आरमारी 2 सॉफ्टवेयर में दोनों हाईलाइट हो गया। यहाँ पे देखिए जो स्कोप कीबोर्ड है इसमें आपका इनबिल्ट 5 प्रोफाइल सेटिंग्स है, तो आप किसी भी प्रोफाइल सेटिंग आप इस कीबोर्ड से चेंज कर सकते हैं जो की का फंक्शनलिटी है। और ये आपका हो गया मैक्रो सेटिंग, आप इस मैक्रो से रिकॉर्ड करके कोई भी बटन आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। आपका आरमारी 2 सॉफ्टवेयर में भी आपका सिंक्रोनाइजेशन है, लेकिन आपका लिमिटेड है, स्टैटिक है, ब्रीथिंग और कलर साइकिल है। बाकी आप कीबोर्ड का देखिए, अगर आपको इसे कस्टमाइज करना है आप किसी भी की को प्रेस कीजिए। अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे फंक्शन आप दे सकते हैं, जैसे कीबोर्ड का फंक्शन, माउस का फंक्शन, मैक्रो, लॉन्च प्रोग्राम, मल्टीमीडिया, विंडोज़ की। तो जितने सारे की है सारे की को आप किसी भी तरह के फंक्शन आप इसमें डाल सकते हैं। तो ये बहुत आसान है इस कीबोर्ड को कस्टमाइज करने के लिए, इस हर एक की को कस्टमाइज करने के लिए। और इसके जो लाइटनिंग सेटिंग्स है वो भी बहुत आसान है। आप जो प्रोफाइल के हिसाब से भी आप इसको चेंज कर सकते हैं। आपको प्रोफाइल 1 में कुछ की का फंक्शन चेंज किया तो प्रोफाइल 2 में उस की का आप दूसरा फंक्शन दे सकते हैं। तो ये आसान तरीके से आप इसको कर सकते हैं। तो ये कीबोर्ड आप गेम के लिए हो, आप किसी सॉफ्टवेयर के लिए हो, फोटोशॉप के लिए हो, या फिर आपका हर तरह के काम के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो।
ROG स्टिक स्कोप कीबोर्ड के साथ आपका देखिए 4 जो की है मेनली WASD सिल्वर कलर का आया है, तो ये गेम के लिए सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। तो आप इसको चेंज कर सकते हैं आपके जो पसंद के तरीके से। अब ये ओपन करने के लिए आपका ओपन आर्ट भी इस कीबोर्ड के साथ आया है, तो आप इसको आसानी से इसमें अंदर जाइए और इसको आसानी से खोल दीजिए। तो देख सकते हैं कितना अच्छा लुक्स अभी आ रहा है। तो आप इसको आसानी से आप जब इसको गेम खेलेंगे तो आपको भी ये गेम खेलने के टाइम में आसान होगा। तो बिल्कुल एक जो डिज़ाइन है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ सभी गेमर्स को। तो ये कीबोर्ड आप यूज़ कीजिए, क्योंकि गेम्स के लिए इसके बहुत सारे फीचर्स है। जैसे आपका एक ही हो गया, आपका स्टेल्थ बटन दे गया है, तो गेम के लिए इस कीबोर्ड का लोग ज़रूर यूज़ कीजिए। Asus ROG स्टिक स्कोप एक मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। इस कीबोर्ड की बेस्ट डील के लिए नीचे दिए लिंक पे विजिट कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। नया वीडियोस और अपडेट्स के लिए नेशनल पीसी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस प्रोडक्ट के बारे में अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट्स में जरूर लिखिए।